खपना शे जी लास्ट में बंद है। दोस्तों ये एक कस्टमाइज्ड ऑर्डर है इनके पास टेरन टैक्टिकल का। इसका जो है वो ये सारा सामान पड़ा हुआ है। आप इसकी कस्टमाइजेशन भी हो सकती है, पॉसिबल है। ठीक है जी, आप ये देखिए इस पर कितनी ख्वारी हो रही है। ये इंशाल्लाह फिनिश फॉर्म में आएगा तो भी आपको दिखाएंगे जी। ओके ओके ओके, ज़बरदस्त। इसमें कट्स टेप से लगाएं, ये देखिए कट समझ